जानवरों के बारे में 10 फैक्ट्स। नंबर 1, स्टारफिश और जेलीफिश मछलियों के प्रकार में नहीं आते हैं। नंबर 2, कुछ मछलियाँ खांसते हैं। नंबर 3, पांडा एक दिन में लगभग 13 किलो बांस खाते हैं। नंबर 4, बिल्लियाँ मीठी चीजों का स्वाद नहीं ले पाते हैं। नंबर 5, स्नेल 3 साल तक सो सकता है। नंबर 6, हिपोपोटामस की दूध पिंक कलर के होते हैं। नंबर 7, गाय सीढ़ियों से ऊपर तो चढ़ सकते हैं लेकिन नीचे नहीं उतर सकते हैं। नंबर 8, अंटार्कटिका में 3% बर्फ पेंगुइन के पेशाब से बनी है। नंबर 9, चीता दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर है। नंबर 10, कुछ हमिंगबर्ड चिड़ियों के वजन 1 रुपए के सिक्कों से भी कम है। अरे यार, चैनल को सब्सक्राइब कर दो।